अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब लोग ठीक होंगे। बच्चे को आजकल में चाहे बूढ़े हो चाहे जवान हो, सर्दी बहुत ज़्यादा चल रही है। मौसम चेंज हो रहा है, लास्ट मौसम है ठंडे का, तो इस तरह का होता ही है। मौसम चेंज होता है तो सर्दी होता है, नज़ला होता है, ज़ुकाम होता है, खांसी होता है, बुखार होता है, इस तरह का होता है। अक्सर करके बच्चों को होता है, जो कमज़ोर बच्चे हैं उनको पकड़ लेता है ये कोल्ड डायरिया, जो कि बहुत ही आजकल में इसका लहर चला हुआ है कोल्ड डायरिया का। तो अगर इस तरह किसी को भी अगर तबीयत ख़राब है तो हमारे पास भेज सकते हैं, हमारे पास इलाज किया जाता है ये सब का। ठीक है, बूढ़े हों या जवान हो या बूढ़े हों, बच्चे हों, ठीक है। और इस वीडियो को देखिए, इस बच्चे को भी सर्दी जुकाम खांसी दम मार रहा था बहुत ज़्यादा, तो हमने इसका इलाज किया है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से ये भी बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, ठीक है। तो हमारा संपर्क नंबर है, मैं स्क्रीन पे ये डाल दिया हूँ नंबर, हमसे कांटेक्ट करें, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। न्यू है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। घुरघुराती जाने को हाँ घुरघुरा जाती है आवाज, बुझा निकालो बड़ी घुरघुराती। अपने कहीं कप उप जुड़ा जाए, घरे जाके बेरा लोग देता है। है देखें पेटवा को महीना को गई 3 महीने